भारत के झंडे में 3 रंग होते हैं, सैफरन, व्हाइट और ग्रीन कलर। और अगर इन तीनों रंगों को मिला दिया जाए तो कौन सा रंग बनेगा? सबसे पहले मैं सैफरन कलर को सीट पे डाल देता हूँ, फिर इस व्हाइट कलर को और लास्ट में ये ग्रीन कलर। फिर मैं सोचता हूँ कि क्यों ना इसमें थोड़ा ब्लू कलर भी मिक्स किया जाए जो कि हमारे अशोक चक्र का है, क्योंकि मुझे एग्जैक्ट रिजल्ट चाहिए था। और लगभग 1 ड्रॉप ब्लू कलर डालने के बाद अब समय आ गया इसे मिक्स करने का। काफी मेहनत करने के बावजूद भी ये मिक्स नहीं हो रहा था, बट आखिरकार जब ये मिक्स हुआ तब हमने पाया कि इसका रंग थोड़ा थोड़ा मेहंदी